प्रणाम। जटिलताओं में फंस करके हम खंडित हो गए। एकत्व का जो एहसास होना चाहिए वो बहुत दूर हो गया हमसे। इतने टुकड़े हो गए और उन टुकड़ों को जोड़ने में हम लग गए, जोड़ भी नहीं पा रहे और उनको सुरक्षित भी रखना चाह रहे। ये दौड़ धूप ही हमें और खंडित कर रही है। हमारी जो सहजता है, जो सरलता है, वो न जाने कहाँ खो गई, कहाँ चली गई। और हम हर चीज़ को पाने के लिए कोई न कोई उपाय करते हैं, विधियां ढूंढते हैं, तरीके ढूंढते हैं। अब ये जो सरल होना है या सरल रहना है या सरल जीना है, उसके लिए भी कोई उपाय लगाते हैं कि कैसे। ये जो कैसे का सिलसिला है, ये तो जटिलताओं को बढ़ाने का ढंग है। सरलता की उपलब्धि इससे थोड़ी होगी। नहीं, सरलता में जितने भी ये ढंग हैं, इनको अगर एक तरफ कर दिया जाए तो जो बाकी शेष रहेगा वो सहजता है। और उस सहजता का जो सौंदर्य है, उसका क्या कहना, वो तो महसूस करके ही मालूम किया जा सकता है। बड़ी अद्भुत है वो स्थिति, वो रहनी, वो जीवन। उसी को ढूंढ रहा है मन भी, लेकिन वैसा रह करके नहीं ढूंढ रहा है, भार युक्त होकर के ढूंढ रहा है, परेशान होकर के ढूंढ रहा है, आतुर होकर ढूंढ रहा है। कब कैसे जल्दी से जल्दी हो जाए, ये इसकी परेशानी है। इसको ये समझ नहीं पा रहा है। ये देखता है कि मैंने इतने काम जो छोटे मोटे थे वो कर लिए, इन्हीं आयोजनों से, इन्हीं विधियों से, इन्हीं तरीकों से शायद ये भी हो जाएगा। सरलता भी ऐसे ही किसी न किसी विधि से आ जाएगी, वहाँ विधि लागू नहीं होती है। कुछ ऐसा भी है जहाँ कुछ भी यहाँ का काम नहीं देता है, वो सब ज्यों का त्यों वहीं छोड़ना पड़ता है। तभी हम निर्भर होंगे और हमारी उड़ान फिर संभव है। साधो सहज समाधि भली, साधो सहज समाधि भली, गुरु कृपा जा दिन ते उपजी, गुरु कृपा जा दिन ते जागी, दिन दिन अधिक चली चली, साधो सहज समाधि भली, ओ भली, साधो सहज समाधि भली। सहजता कोई अवस्था नहीं है, कोई पद और प्रतिष्ठा नहीं है, कोई स्थिति नहीं है, सीधी समाधि है। और उसी में रह करके वो अपने कार्यों को करता है, उसी में मस्त रहता है, समाधिस्थ रहता है, उसी में मगन रहता है। समाधि का एक अर्थ है
सम प्लस धी, यानी कि बुद्धि का सम हो जाना। धी का मतलब बुद्धि होता है। बुद्धि का सम हो जाना ही समाधि है। बुद्धि न इधर जाए न उधर जाए, बैलेंस, समत्व आ जाए। बस ये समता आ गई, सहजता भी आ गई, और फिर बात बन गई। कहा है कि इतना सहज हूं मैं कि अन्य कोई आयोजन नहीं, अन्य कुछ करने की जरूरत नहीं। मैं जो भी करता हूं सब उसी के लिए, उसी में हो रहा है। जहाँ जहाँ डोलूं सो परिक्रमा, जहाँ जहाँ डोलूं सो परिक्रमा, जब सोऊं तब करूं दंडवत, जहाँ जहाँ डोलूं सो परिक्रमा, जो कुछ करूं सो सेवा सेवा, जो कुछ करूं सो सेवा, जब सोऊं तब करूं दंडवत, जब सोऊं तब करूं दंडवत, पूजूं और न देवा, साधो सहज समाधि भली, साधो सहज समाधि भली, साधो सहज समाधि भली। गुरु प्रताप जा दिन ते उपजी, गुरु प्रताप जा दिन ते उपजी, दिन दिन अधिक चली, साधो सहज समाधि भली। जहाँ जहाँ चलता हूँ सो परिक्रमा समझो, क्योंकि सब जगह वही तो है, वही समाया हुआ है। अलग से मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे और चर्च कहाँ ढूंढने, सब उसी के अंदर समाहित है। जहाँ जहाँ चलता हूँ उसी की परिक्रमा कर रहा हूँ, सर्वत्र व्याप्त है वो। जहाँ जहाँ डोलूं सोई परिक्रमा, जो करूँ सो सेवा, जो कुछ करूँ सो सेवा, जो कुछ भी मैं करता हूँ वो उसी की सेवा में समर्पित है। वही करवा रहा है, उसी के लिए करवा रहा है, वही कर रहा है। जहाँ जहाँ डोलूं सो परिक्रमा, जो कुछ करूं सो सेवा, जब सोऊं तब करूं दंडवत, जब सोऊं तब करूं दंडवत, पूजूं और न देवा। कितनी गजब की बात कही है कि और किसी देवता से मुझे मतलब नहीं है, क्योंकि और कोई है भी तो कहाँ, वही एक है ना, वही एक अनेक रूपों में विराजमान है, वही सर्वत्र है, दूसरा कहाँ ढूंढने जाऊं। तो जो कुछ भी मैं कर रहा हूं, जो कुछ भी मुझसे हो रहा है, सब उसी के लिए हो रहा है और उसी धुन में हो रहा है, उसी के लिए हो रहा है। वैसे उसी के लिए हो रहा है, ये अगर ध्यान में रखा जाए तो सहजता आ गई। फिर खंडित होने का, अलगाव होने का, पलायन करने का रास्ता ही बंद हो गया। अरे कहूँ सो नाम, सुनूं सो सुमीरन, कहूँ सो नाम, सुनूं सो सुमीरन, खाय पिय सो पूजा पूजा, कहूँ सो नाम, सुनूं सो सुमीरन, खाय पिय सो पूजा। गिरह उजाड़ एक सम लेखूं, गिरह उजाड़ एक सम लेखूं, भाव मिटाए दूजा, साधो सहज समाधि भली।
ओ साधो साधो सहज समाधि भली। कहूँ सो नाम सुनूं सो सुमिरन। मैं जो कुछ भी बोलता हूँ सब उसी के नाम है। कितनी गजब की बात है। कहीं अलग शास्त्रों की, अलग स्तोत्रों की, अलग कुछ आयोजन बिठाने की जरूरत ही नहीं है। जो कुछ भी मैं बोल रहा हूँ उसी की पुकार है, वही बोल रहा है, उसी के मंत्र हैं। कहूँ सो नाम और सुनूं सो सुमिरन। जो कुछ भी मैं सुन रहा हूँ उसी की आवाज़ है, उसी की याद दिला रही है, वही बोल रहा है। खाए पिए सो पूजा। जो कुछ भी मैं खाता है तो अलग से भोग लगाने की कहाँ जरूरत है, वही तो दे रहा है और वही खा रहा है। खाए पिए सो पूजा, यही उसकी पूजा है। कहाँ मैं अलग पूजा का ढोंग करूं। गिरा उजाड़ एक सम लेखूं। घर क्या बन क्या सब उसी में तो है। गिरा उजाड़ एक सम लेखूं और भाव मिटाए दूजा। दूसरे के भाव ही खत्म हो गए, दुई चली गई, द्वेष चला गया। साधो सहज समाधि भली। ये समाधि जब से लगी है तब से चल रही है बराबर, दिन दिन बढ़ रही है और गति कर रही है और उड़ान भर रही है। यह है सहजता का आनंद। आँखन मूंदू कानन रूंदू, आँखन मूंदू कानन रूंदू, तनिक कष्ट नहीं धारू धारू। आँखन मूंदू कानन रूंदू, तनिक कष्ट नहीं धारू। खुले नैन पहचानू हंस कर, खुले नैन पहचानू हंस कर, सुंदर रूप निहारू। साधो सहज समाधि भली, ओ साधो सहज समाधि भली। गुरु कृपा जा दिन ते उपजी, गुरु कृपा जा दिन ते उपजी, दिन दिन अधिक चली। साधो सहज समाधि भली। आँखन मूंदूं कान न रूंदूं। न मुझे कोई योग करना है, न उपासना करनी है, न कोई साधना करनी है, न इस शरीर को कष्ट देना है। आँखन मूंदूं कान न रूंदूं, तनिक कष्ट नहीं धारूं। निरंतर आनंद में रहता हूँ। शरीर को कष्ट दे करके उसको पाना ये कोई बात हुई? जो आनंदगन है, सब में आनंद की प्रवाहमय धारा बहाने वाला है, उसको मैं कैसे अलग कर दूं? कैसे उससे जो है वंचित रह जाऊं? इसलिए वो जो मेरे जीवन में है उसका आनंद निरंतर उसके साथ रह करके लूँगा। यही मेरा ध्येय है, यही मेरा उद्देश्य है। तो फिर आगे कहते हैं वो, आँखन मूंदूं कान न रूंदूं और तनिक कष्ट नहीं धारूं, खुले नैन पहचानूं हंस कर। उसको मैं खुले आंखों से देखता हूँ, क्योंकि सब वही तो है। सारी सृष्टि के कण कण में वो व्याप्त है। लताओं में, पेड़ों में, पौधों में, चांद सितारों में, नदियों में, नालों में, हवाओं में, मनुष्यों में, पशुओं में, पक्षियों में, सब जगह सर्वत्र वही है। खुली आंख से उसके दर्शन करता हूँ। क्या गजब की बात है। खुले नैन पहचानूं हंस कर और सुंदर रूप निहारूं। उसकी सुंदरता देख देख करके मस्त होता हूँ। ऐसी मेरी सहजता है, ऐसी मेरी सहज समाधि है। धन्य हो। शब्द निरंतर मन से लागा, शब्द निरंतर
मन से लागा मलिन वासना त्यागी त्यागी शब्द निरंतर। मन से लाकर मलिन वासना त्यागी उठत बैठत कबहू न छूटे उठत बैठत कबहू न छूटे ऐसी तारी लागी साधो साधो सहज समाधि भली साधो सहज समाधि भली। शब्द निरंतर लागा मन से, वो एक धुन लग गई, एक स्मृति निरंतर चल रही है, निरंतर उसकी याद है, उसी की धुन में हूँ, उसकी लगन में हूँ, उसी के प्रेम में सराबोर हूँ। शब्द निरंतर मन में लागा और मलिन वासना त्यागी। फिर और की तरफ ध्यान कौन दे, विकारों की तरफ ध्यान कौन दे? विकार है या है ही नहीं, उसका पता कौन करे? मैं तो एक ही धुन में हूँ, एक ही लगन में हूँ। मलिन वासना त्यागी उठत बैठत कबहू ना छूटे। मैं कुछ भी क्रिया करूँ, शरीर कुछ भी करे, मन कुछ भी करे, लेकिन वो जो एक तारी लग गई, ऐसी तारी लागी उठत बैठत कबहू ना छूटे, ऐसी तारी लागी साधु सहज समाधि भली। ऐसा एक तार जुड़ गया, एक रस हो गया, वो नहीं छूटता है। इधर चाहे कैसी भी क्रिया हो, तन की हो, मन की हो, संसार की हो, वो मुझे प्रभावित नहीं करती, मैं तो उसी में मदमस्त हूँ। कहे कबीर उन मनी रहनी, कहे कबीर उन मनी रहनी, परगट करी के गाई गाई। कहे कबीर उन मनी रहनी, परगट कर के गाई। सुख दुख से परे परम पद, सुख दुख से परे परम पद, तेहि पद रहा समाई। हो तेहि पद रहा समाई। साधो सहज समाधि भली, साधो सहज समाधि भली। गुरु कृपा जा दिन ते उपजी, गुरु कृपा जा दिन ते उपजी। दिन दिन अधिक चली, साधो सहज समाधि भली। कहे कबीर उन्मनी रहनी, बहुत ऊंचा शब्द है ये। उन्मना, मन से ऊपर, मन से पार, ऐसी स्थिति है, लेकिन फिर भी कोशिश करके कुछ कुछ सार शब्द निकाल करके प्रगट करके गाई, इसको कहा है, कहने की कोशिश की है, प्रयास किया है। लेकिन ये तो वैसा होने पर ही अनुभूत होगा, कहने सुनने की बात नहीं है। कहे कबीर उन्मनी रहनी और प्रगट करके गाई, सुख दुख से परे परम पद। जहाँ सुख है न दुख है, उससे परे परम पद, ऐसी दशा है, ऐसी मस्ती है, वहाँ ऐसा आनंद है। ऐसा ऐसे ही कह सकते हैं, कैसा नहीं बता सकते। इसके लिए तो वहाँ होना होगा हमें स्वयं को। सुख दुख से परे परम पद, तेहि पद रहा समाई। बस वहीं मस्त हूँ मैं, वहीं स्थिर हूँ, स्थित हूँ। कैसा आनंद होगा। इसके लिए स्वयं वैसा होना होगा, वहाँ रहना होगा, वहाँ जीना होगा। और ऐसी सहज समाधि में जो रह रहा है, फिर कैसे उसको चिंता उसका पीछा करेगी, कैसे भय उसको लगेगा, कैसे वो दुखी हो सकता है, कैसे उसमें द्वंद्व रह सकते हैं।
नहीं रहता है। जानता है वो सब, पर उसको प्रभावित नहीं कर सकते, बल्कि चले भी जाएंगे तो शायद वो भी सुखी हो जाएंगे। जितने भी द्वंद्व हैं, जितने भी विकार हैं, ये भी उस लहर में धुल करके मस्त हो जाएंगे। ऐसी महिमा है उसकी, ऐसा सौंदर्य है उसका। साधो सहज समाधि भली, साधो सहज समाधि भली।